रॉक अपने सभी परिवार वालों के साथ जंगल में घूमने आए रहते हैं। तभी अचानक इन लोगों के सामने एक खूंखार डायनासोर आता है जो दिखने में पूरा राक्षस की तरह था। डायनासोर रॉक के सभी परिवार वालों को खाने के लिए आगे बढ़ता है। फिर सभी लोग डर के मारे भागने लगते हैं। तभी रॉक अपने बैग से आग का फायर निकालता है और डायनासोर को डराने की कोशिश करता है, लेकिन ये जानवर बहुत खतरनाक होता है और आग को खा जाता है। अब सब लोग बहुत डर जाते हैं। तभी रॉक दिमाग लगाता है और डायनासोर को अपने मुंह मारता है, लेकिन डायनासोर को कुछ नहीं होता है, बल्कि वह और बहुत गुस्से में आ जाता है। अब डायनासोर सभी लोगों को खाने ही वाला था। सभी लोगों को बहुत डर लगने लगता है। अब इन लोगों के बचने का कोई चांस नहीं था और अब डायनासोर इन लोगों को खाने ही वाला था। तभी अचानक ऊपर से एक बहुत बड़ा लकड़ी का गोला आता है और सीधा डायनासोर के मुंह में पड़ता है, लेकिन डायनासोर उस लकड़ी को मुंह में दबाकर फेंक देता है, लेकिन बहुत सारे लकड़ी के गोले आकर पड़ने लगते हैं। फिर सभी लोग वहां से भागने लगते हैं और डायनासोर मर जाता है और सभी लोग बच जाते हैं और परिवार वाले बहुत खुश होते हैं। इतना अच्छा वीडियो के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो बनता है ना भाई।